ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ପିଲାମାନେ, ମୁଁ ଶ୍ରୀଯୁକ୍ତ ନିହାରଞ୍ଜନ ସାମଲ, କଲ୍ୟାଣପୁର ଉନ୍ନୀତ ଉଚ୍ଚ ବିଦ୍ୟାଳୟର ଗଣିତ ଶିକ୍ଷକ। ପିଲାମାନେ, ଆମେ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀ ଗଣିତ ବହିର ତୃତୀୟ ଅଧ୍ୟାୟ, ଯେଉଁଟା ସମାନ୍ତର ପ୍ରଗତି ଅଛି, ସେ ବିଷୟରେ ପଢ଼ୁଥିଲେ। ଆମେ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସମାନ୍ତର ପ୍ରଗତିର ପ୍ରଥମ ପଦ କ'ଣ ଜାଣିଛନ୍ତି, ଚିହ୍ନି ତାକୁ ଆମେ ଚିହ୍ନିଥିଲେ। ତା ଛଡ଼ା ତା'ର ସାଧାରଣ ଅନ୍ତର, ଯେଉଁଟା ଆମେ ଡି ବା ଡିଫରେନ୍ସ କହୁଥିଲେ, ଯେମିତି ମୁଁ କହିଥିଲି ଗୋଟିଏ ପଦ ଏବଂ ତା ପୂର୍ବବର୍ତ୍ତୀ ପଦର ଅନ୍ତର, ତାକୁ ଆମେ ମଧ୍ୟ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିଥିଲେ। ତା ଛଡ଼ା ଆମେ କ'ଣ ବାହାର କରିଥିଲେ, ଶେଷ ପଦ ଏଲ୍ ବା ଟିଏନ୍କୁ ଆମେ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିଥିଲେ, ଯାହା ସୂତ୍ର ଆମେ କ'ଣ ଥିଲା, ସାଧାରଣ ରୂପ ବି କହିପାରିବା, ଏ ପ୍ଲସ୍ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଡି। ତ ପିଲାମାନେ, ମୁଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ କହିଥିଲି ଏଇ ଯେଉଁ ସୂତ୍ରଗୁଡ଼ିକୁ ନେଇ ଆମେ ଅନୁଶ୍ରେଣୀ ଥ୍ରୀ ଏର ଏକ ନମ୍ବର ନେଇ ଛଅ ନମ୍ବର ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସମାଧାନ କରିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିବା। ମୁଁ ଆଶା କରୁଛି ଆପଣମାନେ ଏଇଟା ଘରେ କରିଥିବେ। ଚାଲ ଏବେ ଆଉ ଥରେ ଆମେ ତାକୁ ଅଭ୍ୟାସ କରିନେବା। ପିଲାମାନେ, ଆମେ ଅନୁଶ୍ରେଣୀ ଥ୍ରୀ ଏର କ ବିଭାଗର ପ୍ରଶ୍ନଗୁଡ଼ିକ ସମାଧାନ କରିବା ପୂର୍ବରୁ ମୁଁ ଯେଉଁଟା କହିଥିଲି ପୂର୍ବରୁ କ'ଣ କ'ଣ ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ, ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ ପ୍ରଥମ ପଦ ଟି ୱାନ୍ ବା ତାକୁ ଆମେ ଏ ବି କହୁଥିଲେ, ଏକୁ ଆମେ କ'ଣ କହୁଥିଲେ ପ୍ରଥମ ପଦ, ଡି ବା ଯେଉଁଟା ଅନ୍ତର ସାଧାରଣ ଅନ୍ତର ଆମେ କ'ଣ କହିଥିଲେ ଗୋଟିଏ ପଦ ଏବଂ ତା ପୂର୍ବବର୍ତ୍ତୀ, ତେଣୁକରି ମୁଁ ସେଇଟା ଲେଖିଛି ଟିଏନ୍ ଏବଂ ଟିଏନ୍ ପୂର୍ବବର୍ତ୍ତୀ କି ହେବ ଟିଏନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍, ତେଣୁ କିଛି ଟିଏନ୍ ମାଇନସ୍ ଟିଏନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍। ତା ଛଡ଼ା ଆମ ଟିଏନ୍ ସାଧାରଣ ରୂପଟା ଲେଖିଛି ଏ ପ୍ଲସ୍ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଡି। ଆମେ ଏତିକି ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ, ସେହି ହିସାବକୁ ସୂତ୍ରକୁ ନେଇକି ଆମର କ'ଣ ହେଇଛି, ଯେଉଁଟା ପ୍ରଶ୍ନ ହେଇଛି ସେ ପ୍ରଶ୍ନକୁ ସମାଧାନ କରିବା। ମୁଁ ପ୍ରଥମେ ଅନୁଶ୍ରେଣୀ ଥ୍ରୀ ଏର କ ବିଭାଗର ଏକ ନମ୍ବର ପ୍ରଶ୍ନର ପାଞ୍ଚଟି ବିଟ୍ ନେଇଛି, ପିଲାମାନେ ଚାଲ ଦେଖା ତାକୁ ଆମେ ସମାଧାନ କରିବା। ଦେଇଛି ପ୍ରଥମ ପ୍ରଶ୍ନର ପ୍ରଥମ ବିଟ୍ ବା ଆଇ ନମ୍ବର ଦେଇଛି ୱାନ୍ ଟୁ ଥ୍ରୀ ଫୋର୍, ୱାନ୍ ଟୁ ଥ୍ରୀ ଫୋର୍ ଅନୁକ୍ରମରେ ଟି ଏଇଟ୍ କେତେ। ପିଲାମାନେ, ଏଇଟା ସୁନ୍ଦର ଛୋଟ କୋଶ୍ଚେନ୍ଟିଏ, ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ତାକୁ ଜାଣି ବି ପାରିବେ। ଏକ ଦୁଇ ତିନି ଚାରି ପାଞ୍ଚ ଛଅ ସାତ ଆଠ, ଆଠ ନମ୍ବର ଆଠଟା ଆସୁଛି, ଯେହେତୁ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ବଢ଼ିଯାଇଛି ସେମିତି ଆଠ ଲେଖିପାରିବେ, କିନ୍ତୁ ଆମେ ଚାହିଁଲେ ସେ ସୂତ୍ର ମଧ୍ୟ ପକେଇକି ଲେଖିବା। ସୂତ୍ର ଆମର କ'ଣ ଅଛି ଦେଖ ପିଲାମାନେ, ଏଇ ଯେଉଁ ପ୍ରଶ୍ନଟି ଅଛି, ଏଇ ପ୍ରଶ୍ନରେ ଆମର ଇଏ କିଏ ପ୍ରଥମ ପଦ ହେବ, ଆମର ଏ ମାନେ ଏ ଏଠି କିଏ ହେଇଗଲା ଆମର ଏକ, ଏବଂ ଅନ୍ତର, ଅନ୍ତର ମାନେ କ'ଣ କହିଥିଲି ଡି, ଯେଉଁଟା ଆମର ଥିଲା ଗୋଟିଏ ପଦ ଏବଂ ତା ପୂର୍ବବର୍ତ୍ତୀ ପଦ। ଧର ମୁଁ ଦ୍ୱିତୀୟ ପଦ ନେଲି ଏବଂ ଦ୍ୱିତୀୟ ପଦର ପୂର୍ବବର୍ତ୍ତୀ ପଦ କିଏ ନେଲା ପ୍ରଥମ ପଦ, ତେଣୁକରି ଦ୍ୱିତୀୟ ପଦରେ ମୁଁ ପ୍ରଥମ ପଦକୁ ମାଇନସ୍ କରିବି, ଅର୍ଥାତ୍ ଦୁଇ, ଦ୍ୱିତୀୟ ପଦ ଦୁଇ ଥିଲା ଏବଂ ପ୍ରଥମ ପଦ କିଏ ଥିଲା ଏକ ଥିଲା, ତେଣୁକରି ଦ୍ୱିତୀୟ ପଦରୁ ମୁଁ ଏକ ପ୍ରଥମ ପଦକୁ ମାଇନସ୍ କଲି, କେତେ ହେଲା ମୋର ଅନ୍ତର ଏକ ହେଇଗଲା। ଏବେ ଆମକୁ କ'ଣ ଦେଇଛି ଏନ୍, ଏନ୍ କେତେ ଦେଇଛି ପିଲେ, ପ୍ରଶ୍ନ ହିଁ ଏନ୍ ଦେଇଦେଇଛି ଆମକୁ, ଏନ୍ ଦେଇଛି ଆମକୁ ଆଠ। ତ ଏବେ ଆମକୁ ଦେଇଛି ଟି ଏଇଟ୍ ବାହାର କରିବା ପାଇଁ, ତ ସେଟା ସୂତ୍ର ପକେଇବା ଟି ଏଇଟ୍, ଟି ଏଇଟ୍ ସମାନ କେତେ ହେଲା ଏ ପ୍ଲସ୍ ଏନ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍, ଏ ପ୍ଲସ୍ ଏନ୍ ହେଲା କେତେ ଆମର ଏଇଟ୍ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଡି। ଏଇଟା ପ୍ରଥମ ସୂତ୍ର ମଧ୍ୟ ପକେଇ ପାରିବା ଆମେ, ଚାହିଁଲେ ତାକୁ ସମାଧାନ କରିବା ଟି ଏଇଟ୍, ଟି ଏଇଟ୍ କେତେ ହେଇଗଲା ଏ ଜାଗାରେ ଏର ମୂଲ୍ୟ ପକେଇଲେ ଏବଂ ଏନ୍, ଏନ୍ ଜାଗାରେ ଆମେ କେତେ ପକେଇଲେ ଆଠ, କାରଣ ଆଠର ମୂଲ୍ୟ ଦେଇଛି, ଏନ୍ର ମୂଲ୍ୟ ଆଠ ଦେଇଛି ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଇଣ୍ଟୁ ଡି, ଡିର ମୂଲ୍ୟ କେତେ ଏକ। ଆକୁ ଯଦି ଆମେ ସମାଧାନ କରିବା, ଏକ ରହିଲା ବ୍ରାକେଟ୍ କାମ ପ୍ରଥମେ ଯେହେତୁ ହୁଏ, ଆଠରୁ ଏକ ଗଲା କେତେ ରହିବ ସାତ, ତ ସାତ ଇଣ୍ଟୁ ଏକ। ବନ୍ଦନୀ କାମ ସରିଲା ପରେ ଏବେ କ'ଣ ହୁଏ, ଗୁଣନ କାମ ହେବ ଆମେ ଜାଣିଛନ୍ତି, ତ ଏକ ପ୍ଲସ୍ ସାତରେ ଏକ ଯୋଗ କଲେ ସାତ ସମାନ କେତେ ହେଇଗଲା ଏକରେ ସାତ ମିଶିଲେ ଆଠ, ତେଣୁକରି ଆର ପ୍ରଥମ ପଦ କେତେ ନା ସରି ଅଷ୍ଟମ ପଦ କେତେ ହେଇଗଲା ଆଠ। ଦ୍ୱିତୀୟ ପ୍ରଶ୍ନ ଆମକୁ ଦେଇଛି ଦୁଇ ଚାରି ଛଅ ଆଠ, ଆଉ ଥରେ କହୁଛି ଦୁଇ ଚାରି ଛଅ ଆଠ ଅନୁକ୍ରମରେ ଟି ସାତ କେତେ, ମାନେ ଏଠି ସପ୍ତମ ପଦ ପଚାରିଛି। ଏଠି ଯେମିତି ପ୍ରଶ୍ନ ଥିଲା ଏଠି ସେମିତି ପ୍ରଶ୍ନ, ଯେହେତୁ ଛୋଟଟେ ଅଛି ଆପଣମାନେ ଚାହିଁଲେ ତାକୁ ମଧ୍ୟ ନିଜେ ମନେ ମନେ କରିପାରିବେ କେମିତି, ଦୁଇ ଚାରି ଛଅ ଆଠ ଦଶ ବାର ଚଉଦ, ତ ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଉତ୍ତର ଏଠି ଚଉଦ ବି ଲେଖିପାରିବେ, ଚଉଦ କାରଣ ଆମକୁ ଉତ୍ତର ହିଁ ଦରକାର ଥିଲା, କିନ୍ତୁ ତାକୁ ଆମେ ଯଦି ଆମେ ସୂତ୍ର ହିସାବରେ କରିବା କେମିତି କରି ଚଲାଉଥିଲେ ମୁଁ କହିଦେଉଛି। ଏଠି ପ୍ରଥମ ପଦ କେତେ ଅଛି ପିଲେ, ଏଠି ପ୍ରଥମ ପଦ ଅଛି ଆମର ଦୁଇ, ଏଠି ସେମିତି ଅନ୍ତର, ଅନ୍ତର କେତେ ଅଛି ଗୋଟିଏ ପଦ, ମୁଁ ଦ୍ୱିତୀୟ ପଦକୁ ନେଲି, ଏଠି ମୁଁ ଦ୍ୱିତୀୟ ପଦ ନେଇଥିଲି, ଏଠି ତୃତୀୟ ପଦ ନେଉଛି ପିଲେ, ତୃତୀୟ ପଦ ନେଇକି ଆମେ ବୁଝିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରିବି। ତ
তৃতীয় পদ কত আছে ছ আছে আর তাধরু তৃতীয় পদর পূর্ববর্তী পদ কি হলো দ্বিতীয় পদ দ্বিতীয় পদ কত আছে 4 6 রু 4 গেল 2 তো ডি হে গেল আমার 2 আর এন এটি দেখা পিলা কত এই প্রশ্ন হই আছে এন যে টি 7 পটা আছে তার অর্থ টি এন এর মূল্য এটি 7 আছে তো 7 লিখলি এন = 7 এবে সেই সূত্র পকাইলি টি এন সমান ए प्लस एन माइनस वन इनटू डी अभी मूल्य को कहीं बार टी सात है तो ए ए जगह ए का मूल्य को कहीं ली प्लस एन एन माने सात है माइनस ए के इनटू डी डी जगह डी का मूल्य को कहीं ली आपको समाधान करीब आ मैं जानते हैं जो ब्रैकेट कमा के करीब आ बड़ मास रहे तो ए सात रू ए के गलत कहते छोर हिला छोर एक अंक दूर गुनी बा तो दूरी जोगा बार हिला এটা যোগ করলে 2 রে 12 যোগ করলে 14 তেন করে আমি এটা যেটা মনে মনে হিসাব করে করতে 14 বলি কি 14 বি করে পারলে আর চাহে তাক আমি আমি বাহারে বি করি পারিবা যেহেতু আমকো শর্ট কোশ্চেন থিবো আপন যেমিতি বাহার করলে চলিব যদি লং কোশ্চেন দিতিও বা 2 মার্কের প্রশ্ন থিলে তা আপন মানে পুরা তাকু পুরা স্টেপ হিসাবে করিয়াকু বাধ্য হ সেটি তো এপি তালে আমি পিলা মানে আমি আমো যে তৃতীয় বিট আছে তাকু সমাধান করিবা তৃতীয় বিটে কোন আছে দেখ সে সমান প্রশ্ন সমান টাইপের প্রশ্ন আছে এটি দেছি মাইনাস পাঁচ মাইনাস তিন মাইনাস এক দুই অনুক্রমে টি এগার তো পিলা মানে আকু চাহিলে আপন সেই হিসাব করি পারিবে কিন্তু মু একথা সূত্র হিসাবে কইছি দেখা পিলে এটি এ কেতে হলা এ আমার হলা প্রথম পদ এটি কেতে আছে দেখ মাইনাস পাঁচ আছে তেন করে মু এটি এ লিখি দিলি পাঁচ প্রথমে লিখে দেলে আপনার সুবিধা হব যেত সূত্র পকাচ্ছেন এবং সূত্র পকাই সাপের মূল্য নির্ণয় করছেন সুবিধা হব এবং যদি এটা টিকে মানে আপনার চারি মার্কা প্রশ্ন দিয়েছিল স্টেজ হিসাবে মার্ক যেহেতু মিলব তেমন এটা নির্ণয় করা আপনার পড়ব তো এবার দেখি ডি ডি কেতে হল মু গোটে পদ নেলি দ্বিতীয় পদ নেলি দ্বিতীয় পদ কেতে আছে পিলা মানে মাইনস তিন আছে দেখ মাইনস তিন কম করবি মাই অন্তর করিবি কাকু প্রথম পদ কত আছে মাইনাস পাঁচ তো দেখ এটি মাইনাস তিন মাইনাস মাইনাস প্লস প্লস পাঁচ মাইনাস তিন প্লস পাঁচ কত হয়ে গেল দুই হয়ে গেল তো বর্তমান ডি পাই গেলে এবে এন ধার করিবা এন র মূল্য কত প্রশ্ন দিয়ে দিয়েছি এন মূল্য কত দিয়েছি এগার তেমনি করে এটি লিখবা এন সমান এগার তো এবে আমি সূত্র হিসাবে লিখবা সূত্র আমি কোন আছে টি এন সমান ए प्लस एन माइनस वन इंटू डी तो ए के अच्छे पे देख ए आम आम निर्णय करते माइनस पाँच जोग ये के एन एन आम एगार अच्छे एगार माइनस एक इंटू डी डी मूल्य आम के निर्णय कर दुई तो तेणुकर दुई लिख तो यहाँ के माइनस पाँच प्लस ब्राकेट कम प्रथम जेहतु करवा दस गुणन दुई तो माइनस पाँच যোগ এটা কত হয়ে গেল কুড়ি তো আমার এটা উত্তর কত হয়েছিল পনেরো তো আর উত্তর হয়ে গেল পনেরো এবে চলে পিলা মানে আমি চতুর্থ বিট কু সমাধান করিবা চতুর্থ বিটে কোন আছে দেখিয়া চতুর্থ আছে তিন ছ ন রে সাধারণ অন্তর কত এটা বহু সহজটি আপনার এইভাবে প্রশ্ন পরীক্ষার আসে বহুত বার পরীক্ষার আসে তো আপনার মানে নিজে জানিপারুথিবে আপু দেখি প্রশ্নকু তিন ছ ন কেতে কেতে বড়িছি তিন তিন বড়িছি আপন চাহে এটি তিন ডাইরেক্ট বি লিখি পারিবে নহলে আমি যে ডি র সূত্র আছে গোটিয়ে পদরু আর তা পূর্ববর্তী পদকু মাইনাস করে দেব কর দিও সিক্স সিক্স র পূর্ববর্তী কি আছে থ্রি আছে ছ র তিন গেল তিন নহলে যদি জনে কেবল তৃতীয় পদ নেলা ন আছে তা তৃতীয় পদরু দ্বিতীয় পদকু মাইনাস করিব মাইনাস করে কেতে হব ছ আকু চাহিলে তিন যদি আপনার এমিতি বি লিখি পারিবে ধর তৃতীয় পদরু দ্বিতীয় পদকে মাইনাস করছেন তৃতীয় পদ জায়গায় ন লিখলে দ্বিতীয় পদ জায়গায় ছ লিখলে এটি সেমিতি কম করছিল আমি দ্বিতীয় পদরু প্রথম পদ এমিতি বি করি পারিব যেহেতু এটা শর্ট কোশ্চেন আছে আপন টাইম সেভ করিয়া পাই আকু সিধা সরল বি করি পারিবে পিলা মানে দেখিবে এবে ভি নম্বর কোন দেই দেখ মাইনাস 4 মাইনাস 2 শূন্য 2 রে এপি রে সাধারণ অন্তর এটা যে প্রশ্ন এটা সেই প্রশ্ন আপনার যদি এই প্রশ্ন ভালো ভাবে লক্ষ্য করবে কেতে কেতে বড়ছে দেখিপার কেতে মাইনাস 4 মাইনাস 2 শূন্য 2 কেতে কেতে বড়ছে 2 2 বড়ছে আপনার চাই সিধা সিধা 2 লিখিপার নহলে সেই সূত্র পকাইবা কো সূত্র পকাইবা টি 2 মাইনাস টি 1 তো ইজ ইকুয়াল টু কেতে হয়ে গেল ইজ ইকুয়াল টু হয়ে যাব টি 2 জায়গায় টি 2 র মূল্য পকাইবা টি 2 রে কেতে আছে
माइनस टू अच्छी माइनस रखिले टी वन के माइनस फोर तो से माइनस फोर रखिले समाधान जब कर माइनस टू माइनस माइनस प्लस प्लस फोर इज इक्वल टू टू है छ नंबर पीट दे दशमिक दुई दशमिक चारि दशमिक छ दशमिक आठ र पंचम पद ये पंचम पद है देख पे कौन दिव एक दुई तीन चार चार्टा पद ऑलरेडी हम प्रश्न दे पंचम पद पचार अर्थ चतुर्थ पद पर पदटा पचार ये प्रश्न ये दे पाने जो लक्ष्य करेंगे देख दुई चार छ आठ पे भाव दुई दुई बढ़ी तो तेणुक ये से कौन लिखीदेवे द दशमिक एक शून लिखीदेव संभावना अच्छी किंतु आर प्रश्न टे कष्ट नुहे किंतु पे टे कन्फ्यूज करने प्रश्न दुई चार छ आठ दे दशमिक दस एक शून हम ना ये कौन हम ये हम एगार हम कहीं पे देख ये आम जब आम के प्रथम बढ़ी देखा पे ये दुई दुई बढ़ी ना ये बढ़ी के शून दशमिक दुई शून दशमिक दुई शून दशमिक दुई बढ़ी बढ़ी जाइए आम जब दस दशमिक आठ रे शून दशमिक दुई के आम जोग करवा तो केटा एगार दशमिक शून बागार पे ये छोट छोट प्रश्न जिते बड़े खाली ए विषय नुहे कौन विषय आप पढ़ुं चेष्टा करूँ मन मन करने कारण मन मन कले कौन हम आप मेन्टाल आबिलिटी बढ़ मु मो स्कूल मो पिला मानन को ए जो योग वियोग छोट छोट योग वियोग गुणन अछि ताको मन मन करिया पई तांको कहि थाए तो आपन मन एटा करंतु आपन मन के लाभ हबो देखा पले आमे चाहे सूत्र हिसाब मथे पकेई परबा किंतु मु साधारण हिसाब कहले कोन जे 2.02 बढी बढी जाय छि आ जे 0.2 जो करे केथे हबो 11 हबो आमे एठी 11 लिखि परबा नहले आमे सूत्र हिसाब जे आमे प्रयोग करबा देखा पले एठी प्रथम पद केते हि गला प्रथम पद हो गला मैं ये सुंदर द दशमिक दुई एटे अंतर केगला गोटे पद पूर्व पद पद को अंतर करवा अर्थात द दशमिक चारि आम द दशमिक दुई को वियोग कले के शून दशमिक दुई हो गला एम कौन करवा तार पद के पंचम पद दे तो एन के अर्थ दे एन आम को पाँच देखिए सूत्र पकेवा सूत्र के tn is equal to a plus n minus 1 into d आपको हमें पकेले t 5 है तो a जगह a रे मूल्य पकेबो a रे मूल्य केते अछि 10.2 अछि तो n n जगह रे 5 है माइनस 1 है d जगह केते अछि 0.2 अछि पहिला माने देखो एटा केते हे गेला 10.2 एटी 5 रे 1 हे गेला 4 4 गुणन 0.2 तो 10.2 जोग तो एटा 0.8 हे गेला द दशमिक दुई रे 0.8 को जोग करवा के हम 11.0 बा 11 तो आम यहाँ उत्तर 11 भूल पे के दशमिक 10.10 लिखना ना पाने से एक नंबर सप्तम बीट को देखा प्रश्न कौन दे 2.5 2.9 3.3 3.7 एपी अंतर के साधारण बहुत छोट प्रश्न आपको जब आम मन मन जब वियोग भी करवा 2.9 माइनस 2.5 सामान के 0.4 जब आप न करेंगे आपको हिसाब करेंगे टी टू माइनस टी वन बाकी टी टू आम देख पे 2.9 अच्छी माइनस 2.5 आपको जब वियोग करदे के 0.4 तो यहाँ के उत्तर आर 0.4 यही छोट छोट प्रश्न आप परीक्षा आसब एवं ये चल पे आम देखा अष्टम प्रश्न टी अष्टम बीट कौन दे 3x आउ 9 3x आउ 9 एक एपी रे अच्छा तार एक्स मूल्य के अर्थ आउ थे कह तीन आउ एक्स आउ 9 ये तीनोटी एपी अच्छा माने से भाई साधारण अंतर सामान अच्छी अर्थ तीन रु एक्स जितेटा दूर अच्छी एक्स रु 9 से दूर अच्छी तो अर्थ जब आम एक्स माइनस 3 करवा
नो माइनस एक्स करवा दुटा कौन हम सामान हम आपको आम देख पे तीनो हिसाब से आपरिपे जेहेतु यहाँ तीनो पद दे आम मन मन कर तो तीन आउ नौ मझे कि अच्छे देखिपर चाहे आपमती करें देख पे तीन चार पाँच छ सात आठ नौ आर मझे कि अच्छे देखीद छगला आपड़ एमती भी करें छोटे आप छोटे बोल कि आम एम पारे जो बड़ था तो ये था तीन ये था बावन कि तेपन जहाँ भी था गोटे आम से करें तो कौन करवा तो यहाँ तो गोटे मेथड गल आपर सीधा सड़क अन्य मेथड देख अन्य मेथड अच्छी तीन आउ नौ मझे कौन अच्छे आमर एक अच्छी आउ से अर्थ कौन है एम भर जो अंतर है सामान हम अंतर अर्थात कौन कही टी टू माइनस टी वन मान द्वितीय पदर आम प्रथम पद को माइनस करवा जहा हम तृतीय पदर आम द्वितीय पद को माइनस करवा तृतीय पदर द्वितीय पद कहीं मुझे जो साधारण अंतर करती सबूगुड़ा सामान हम गोटे सामानता प्रगति में तेणुक आम टी टू माइनस टी वन जोटा हम टी थ्री माइनस टी वन से टी टू से हम तो ये टी टू टी टू जगह टी टू मूल्य पकेबा टी टू मूल्य के एक्स आउ टी वन मूल्य के थ्री सामान टी थ्री टी थ्री मूल्य के नाइन माइनस एक्स तो यहाँ बर्तमान आम कौन हो समीकरण होगा आम समीकरण समाधान करती कमी करती गोटे पट को आम एक्स निव गोटे पट को आम न सरी संख्या नि अर्थात गोटे पट को अज्ञात राशि नि गोटे पट को अज्ञात राशि नहीं समाधान करती ठीक से भाई करवा केमी है एक्स देखा पे ये एक्सटा माइनस अच्छी जो पार्श्व परिवर्तन हुए आम जानते कौन हम चिन्हटा बदली जाने माइनसटा के प्लस होगा तो एपटे क्या संख्या थी संख्या प्रथम न लिखिली तो एपटे कौन अच्छी माइनस तीन अच्छी यहाँ पार्श्व परिवर्तन आर पटे पड़ेगा के प्लस तीन अर्थात तो टू एक्स इजिकल टू बार एक्स इजिकल टू बार बै दुई सामान छमती भी बाहर कर एटा गोटे मेथड हो गला पिले एटा भी मेथड हो गला एटा छोट पा सुविधा हम आउ एटा किसी असुविधा ना जी आम सूत्र हिसाब से कले छाड़ा आउ गोटे सूत्र देख जो दीटा अच्छी आम कौन कर दीटा संख्या को जो कर टू करदे कहीं मझी दरकार ना जो आम दीटा संख्यार मझी दरकार केमी कर दीटा संख्या को जो कर टू करदे से कर चल तो कतला नौ प्लस तीन बै दुई तो कत बार बै दुई सामान छ तो यार अंतर एक्स मूल्य केगला छगला पाने जो तीन टाइम मेथड शिखेली जो मेथड आपको सहज लगे सुविधा लगे परीक्षा को देखिकी प्रश्न को देखिकी आपटा को करें आउ थे कहीदी जेहेतु यहाँ सब सर्ट क्वेश्चन गोटे सर्ट क्वेश्चन गुड़िक तेणुक आपको जो भाया मेथड भी कले आपर किसी असुविधा ना कि उत्तर आपणकर संपूर्ण ठीक हाँ दरकार बर्तमान आम एक नंबर प्रश्नर नौ नंबर बीट को समाधान करने चेस्टा करवा कौन दे एक दशमिक शून्य एक एक दशमिक पाँच एक दुई दशमिक शून्य एक दुई दशमिक पाँच एक एपी साधारण अंतर पचार देखिए आपरें कि उत्तर के शून्य दशमिक पाँच हम ना आम सूत्र जानते वियोग करदे द्वितीय पद प्रथम पद टी टू माइनस टी वन आम के द्वितीय पद किए अच्छी एक दशमिक पाँच एक अच्छी प्रथम पद के अच्छी एक दशमिक शून्य एक आपको जो वियोग कर शून्य दशमिक पाँच जोटा के एक दशमिक पाँच एक माइनस एक दशमिक शून्य एक आपको जो अंतर करवा एक रु एक गला शून्य पाँच को पाँच ओल्हला दशमिक शून्य मान शून्य दशमिक पाँच शून्य शून्य दशमिक पाँच शून्य जहाँ शून्य दशमिक पाँच से कारण दशमिक पर डाण पटर कौन जीरो र कौन से मूल्य न था जमी आम गोटे संख्यार बाम पटे शून्य मूल्य किसी न था ठीक से भाई दशमिक पर आमर संख्यार डाण पटर जब शून्य अच्छी तापर कौन संख्या ना तो शून्य मूल्य किसी न था डी रूल्य के शून्य दशमिक पाँच पे नौ नंबर बीट तो आम सरीगला एवं देखिए दस नंबर बीट दस नंबर बीट कौन दे पाँच शून्य माइनस पाँच माइनस दस एपी थिले साधारण अंतर केटा जहाँ यहाँ से साधारण तो टी टू माइनस टी वन करदेव कि टी थ्री माइनस टी टू करदेव आपको जमी सुविधा हम सेमती करपर तो यहाँ कर टी टू माइनस टी वन टी टू जगह के शून्य अच्छी माइनस के टी वन है पाँच शून्य रू पाँच गले के माइनस पाँच तेणुक ये डी रूल्य साधारण अंतर के माइनस पाँच
आपने देखी भी कोई परिवार ये पांच पांच कमी कमी जाए जितने तो ये ठीक माइनस पांच है गला पिला माने हमें अनुसूचित थ्री एरा कॉपी भाग रहा द्वितीय नंबर प्रश्न हो जीबा प्रश्न ये भली अच्छी से केतोटे प्रश्न दे दिए छि एवं से पचार छि ता भीतर जो प्रश्न गुडी अछि जो अनुक्रम गुडा संख्या गुडा अछंती ता भीतर केउ केउ गुडी का एपी रे अछंती तो एपी रे अछंती मु काली आ पूर्व क्लास रे पढैला पले हम अपन मन कहि थिबि कि जते बेला हम गुने पचार छै सेटा एपी रे अछि कि नाही ता अर्थ हमें कोन भाग करबा सेमान के भीतर साधारण अंतर बाहर करबा आ देखिया सेमान के जो अंतरटा अछि प्रत्येक पद एवं पूर्ववर्ती पद सहित जो अंतर अच्छी से अंतर गुड़िक सामान बा साधारण होदि से सामान न हम तेटा एपी रहा जब से अंतर गोटे पद और पूर्ववर्ती पद जब अंतर सामान होटा कौन होमर एपी रही थो तो चल एम प्रश्न को देखा तो मुझे प्रश्न गुड़ाक समाधान करने आप पूर्व क्लास में दुईट मेथड बतईली प्रथम कौन करी आम गोटे पद और पूर्ववर्ती पद को एमती अंतर करवा गोटे मेथड थी अथवा आम कौन करी आम केवल गोटे जेकोसी पदर तार आम अंतर बाहर करी जो अंतरटा है सब पद सहित जोग कर देखा से सामान हो ना जो सामान ना तो सीटा एपी हम ना तेणुक मुझे प्रश्न गुड़िक अच्छी कतोटी प्रश्न मुझे आपण मान प्रथम मेथड शिखेबी आ कतोटी प्रश्न को द्वितीय मेथड कह शिखेबी तो चल पे ये प्रथम प्रश्न कौन दे प्रथम बीट्रे एक चार सात दस पंदर षोह उन्नीस बैश तो आम कौन करवामें जानते टी टू माइनस टी वन द्वितीय पद माइनस प्रथम पद द्वितीय पद के देख पे चार चार माइनस वन सामान तीन तो ये तृतीय पद माइनस द्वितीय पद के सात सात माइनस चार सामान तीन तो एपर्त सामान अच्छी तो आगे जावा तो ये के चतुर्थ पद माइनस तृतीय पद चतुर्थ पद किए अच्छी दस अच्छी दस माइनस सात सामान तीन पे जेहेतु आप एपी आउ एपी रे अच्छी नहीं पचार आप गोटे दिन बाहर करी कहीपरि हाँ एपी अच्छी एपी ना संपूर्ण पद को बाहर करा पड़ो यह प्रश्न मतलब परीक्षा आसे तो ये कौन करवा पंचम पद माइनस चतुर्थ पद को ना पंचम पद के देख पंचम पद आमर अच्छी पंदर और चतुर्थ पद के अच्छी दस सामान केगला पंदर दस है पाँच देख पे ये तीन थी तीन थी तीन थी कितना पाँच तेणुकर एटा एपी रे ना बुझिपाल एटा एपी रे ना ना आपको एमती भी आम कर पारे आम एत गुड़े वियोग न करी आम गोटे पद बाहर करदे जो गोटे अंतर बाहर करदे द्वितीय पदर प्रथम पद अंतर कल के तीन है तीन के आम सब जोग कर एक तीन मिसले के चार ठीक अच्छे चार तीन मिसले के सात सात भी अच्छी सात तीन मिसले के दस ये दस भी अच्छी दस तीन मिसले के तेरह इधर के पंदर तेणुकर एपी ना आप एम कले भी सुविधा हम एवं द्वितीय बीट को देखा द्वितीय पद मैं करवा कौन द्वितीय पद प्रथम पद द्वितीय पद के अच्छी आमर देख पे प्रश्न में द्वितीय पद आम आठ अच्छी प्रथम पद के अच्छी एक आठ रु एक गला तो कत रहा सात रहा देख ता अर्थात से प्रथम दुटा पदर अंतर है सात तमें सब पदर अंतर सात कि सात जदि गोटे प्रथम पदर जब जो करी सात से द्वितीय पद हो द्वितीय पद सात जो कर तृतीय पद हो तृतीय पद सात जो कर चतुर्थ पद हो देखा प्रथम पद एक एक सात जो करवा के आठ ठीक अच्छे आठ रे बर्तमान सात जो करवा के पंदर यहाँ मैं ठीक अच्छे पंदर सात जो करते हम बैश यहाँ ठीक अच्छे बैश रे सात जो कले अणतीस यहाँ ठीक अच्छे अणतीस सात जो कले छतीस छत्तीस सात जो कले तेयालीस तेयालीस सात जो कले पचास तेणुकर एपी रे अच्छी जो भूल मार एपी रे ना जो ठीक मार एपी रे अच्छी जदि एपी रे अच्छे यार अंतर के साधारण अंतर के सात ये लिखिद डी सामान सात यहाँ गोटे प्रश्न तो एबे ये प्रश्न को जीवा तृतीय नंबर प्रश्न को केते दे द्वितीय पद से भली ये आम कर द्वितीय पद के छ प्रथम पद के एक छु एक पाँच देखिया पे मैंने पाँच पाँच बढ़ी कि ना तो एक एक पाँच मिसले छ ठीक अच्छे छः पाँच मिसले एगार ये ठीक अच्छे एगार पाँच मिसले के
11 যদি 5 মিশিবা আমার 16 হবা এটি কিন্তু কতে আছে 15 আছে তেন করে এটা এপি রে নাহি তবে চতুর্থ নম্বর বিট কি যিবা এটি মতে ঠিক সেই করিবা এটি দ্বিতীয় পদর কতে আছে দ্বিতীয় পদর আমার আছে 4 এবং প্রথম পদর আছে 1 4 রে 1 বিয়োগ করি 3 হেলা এবে দেখা 3 রে 3 আমি বড় বড় কি যিবা তো কতে হেলা एक एक तीन जो कले हला चार ठीक अछि चार रे तीन जो कले केते हला सात ठीक अछि सात रे तीन कले जोग जोग कर केते हो 10 किन एटे केते अछि न तने करी एटा मध्य एपी रे नाही तो एबे भी नंबर बीट को जीवा एटे मध्य ठीक सही घड़ी प्रश्न से पचार छि कोन -5 t2 हमर केते अछि देखा पिले t2 द्वितीय पद केते अछि द्वितीय पद हमर अछि -3 अछि एबे प्रथम पद केते अछि -5 अछि -5 जेडा केते गेला 3 माइनस माइनस प्लस प्लस 5 माने 2 त अर्थात हमन 2 2 बढी बढी के जाय छथि होछ नै देखि दबा -5 रे 2 जोग करले केते हबो -3 ठीक अछि -3 रे 2 जोग करले -1 ठीक अछि -1 रे 2 जोग करले केते हबो प्लस 1 काहे कि -1 प्लस 2 समान जते 1 हबो किनो ठीक केते अछि 0 अछि तने पर एटा एपी रे नहीं एबे हमें षष्ठ नंबर बिट के जीवा सी ठीक सही फल तक हम समाधान करिबा एटी द्वितीय पद केते अछि द्वितीय पद हमर अछि a प्लस d माइनस प्रथम पद केते अछि पहिले देखो a अछि तो a प्लस d माइनस a तो प्लस a माइनस a कटि गला तो केते हला d त अर्थात d बढी बढी के जाय छै देखिया बढ छै कि नै a a प्लस d जे कहबा a प्लस d ठीक अछि a प्लस d रे आगो d में से ले a प्लस 2d हे गला a प्लस 2d रे आगो d में से a प्लस 3d हे गला a प्लस 3d रे आगो d में से ले 4d तब 4d रे a प्लस 4d रे आगो जे गो d में से बा केता बा a प्लस 5d एटा मते ठीक अछि a प्लस 5d रे d में से ले x प्लस 6d एठी मते ठीक अछि a प्लस 6d रे आगो d में से ले a प्लस 7d तो तिन करी एटा मध्य एपि रे अछि तो एठी d केता हला एठी साधारण अंतर ही d हला तो एटा हमर एपी रे रहला तो एबे हमर देखिबा सप्तम नंबर बिट कोन छ देखो 0.6 0.8 1.0 1.5 1.7 1.8 एटा एपी रे अछि कि नाही ताके मते हमें ठीक से भल भाबरे करिबा एठी द्वितीय पद रे केते अछि 0.8 अछि एवं प्रथम पद रे केते अछि 0.6 अछि 0.8 0.6 गला केते रहला 0.2 तो देखिया 0.2 बडी बडी जाय छि कि नाही 0.6 0.6 रे 0.2 में से 0.8 ठीक अछि एठी 0.8 रे आमे 0.2 में चले 1.0 ठीक अछि त 1.0 रे 0.2 में से केते हबो 1.2 हबो एठी किंतु केते अछि 1.5 तो एटा एपी रे नाही अब आगु जियो दरकार नै यदि गोटे पद भी एपी रे नै त केते आगु जाके कि समाधान करे कोनी आवश्यकता नाही एबे अष्ट नंबर बिट के जीवा अष्ट नंबर बिट रे कोन अछि -7 -4 -1 2 3 सॉरी 2 5 8 11 आ 14 एटा एपी अछि नै देखिबा से सूत्र पकेबा द्वितीय पद रे केते अछि -4 माइनस प्रथम पद रे केते अछि -7 तो एटा -4 प्लस माइनस माइनस प्लस 7 समान 3 हे गेला त देखिया 3 3 बडी बडी जाय छि कि नाही तो एटा केते -7 -7 3 जो कर केते हबो -4 ठीक अछि -4 रे 3 जो करले -1 एठी मते ठीक अछि -1 रे 3 जो करले 2 ठीक अछि 2 रे 3 जो करले 5 5 रे 3 जो करले 8 8 रे 3 जो करले 11 11 रे 3 जो करले 14 त करी एटा मथा एपी रे अछि किंतु एठी डी केते हे गला केते केते बडी बडी जाय छि पिले एठी बडी बडी जाय छि 3 त हम जे प्रश्न गुडी कहला से प्रश्न गुडी करे हमर 1 2 3 टी हला हमर एपी रे आ गुडा एपी रे नाही पिला माने आमे जदि तृतीय नंबर प्रश्न को आपण माने देखिबे से तृतीय नंबर प्रश्न देछि कि देछि कि जो दुई नंबर प्रश्न आमे समाधान कले से दुई नंबर प्रश्न गुडी करे जो गुडी को एपी रे अछंती त अर्थात ए जो तीनो एपी रे अछंती से मानकर साधारण अंतर केते आमे एठ अंतर भी देखि दे छंती केते d समान 7 d समान 2 एंड d समान 3 त अर्थात आमे जो तीन नंबर प्रश्न बा समाधान एथिरे हेइ गला कोन हेइ गला प्रथम सेकंड आइ रे आरो अंतर केते हला 7 एवं एठी 6 नंबर बिट रे डी रे मूल्य डी हला एवं 8 नंबर बिट रे डी रे मूल्य 3 हला तो 2 नंबर 1 नंबर 2 नंबर 3 सरी गला बस शेष कथा घरे रहंतु पाठा पढंतु परिष्कार परिच्छन्न रहंतु धन्यवाद।